केरल में आई बाढ़ और इससे हुए नुकसान का मुद्दा शुक्रवार को संसद के दोनों सदनों में उठा। राज्यसभा में शून्यकाल के दौरान केरल से सीपीआई सांसद बिनॉय विश्वम ने केरल में आई बाढ़ का मुद्दा उठाते हुए इसे राष्ट्रीय आपदा घोषित करने की मांग की। Sir, the people of Kerala are suffering a lot, sir. Is facing a serious situation because of floods. Sir, my request is that the central government should entrust the Air Force, the Navy, the Army, all to rescue the Kerala people. लोकसभा में भी सांसदों ने इस मुद्दे को सदन में उठाया। सीपीएम के पी करुणाकरण ने कहा कि पिछले कुछ महीनों के अंदर ही केरल को बड़ी प्राकृतिक आपदाओं का सामना करना पड़ा है। उन्होंने केरल को विशेष आर्थिक मदद देने की मांग की। वहीं केरल की अलपुझा सीट से कांग्रेस सांसद केसी वेणुगोपाल ने केरल में भारी बारिश की वजह से पैदा हुए हालात पर चिंता जाहिर की। Sir, this is the third consecutive natural calamity that we are facing. One was the Oki, and the other was the natural calamity in Kottanad and Alleppey, and third one is this. So we request that the government has to take it as a special issue and give all assistance. I am requesting the Honorable Home Minister. We need Navy assistance. We need Coast Guard assistance. All the disaster management we need, and also a special financial package should be given to the state of Kerala. Madam Speaker. केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने लोकसभा में इस पर चिंता जताते हुए सदन को बताया कि केरल में आई बाढ़ से निपटने के लिए सरकार हर मुमकिन मदद मुहैया कराएगी। राजनाथ सिंह ने कहा कि उन्होंने अपने सहयोगी मंत्री किरण रिजिजू को स्थिति का जायजा लेने के लिए राज्य के दौरे पर भेजा है। लौटने के बाद केरला में फ्लड सिचुएशन के कारण क्राइसिस पैदा हुई है और आज के कुछ दिनों पहले ही मैंने अपने सहयोगी श्री किरण रिजिजू उनको मैंने वहां पर भेजा था वो सर्वेक्षण करने के लिए। जाकर उन्होंने स्थिति का जायजा लिया है। आज भी मैं वहां के चीफ मिनिस्टर से बात करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन अभी बात हमारी नहीं हो पाई है। लौटने के बाद पुनः उनसे मैं बात करूंगा। इतना मैं आश्वस्त करना चाहता हूं कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जिस भी प्रकार की असिस्टेंस की जरूरत होगी वो असिस्टेंस हम प्रोवाइड करेंगे। भारी बारिश और बाढ़ की वजह से केरल में कई नदियां उफान पर हैं। रविंद्र शोरान के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, राज्यसभा टीवी।